दो ही बंदरा बैठे, जरा कैमरा करिए ये बंदरन की तरफ। ये चंबल के बंदर है। आहा, शर्मा तो ऐसे ना जैसे तुम दुल्हन बने बैठे हो प्यारे। ना है, देखो इस तरफ देखो, कैमरा की तरफ देखो। अब हाथ जोड़ो, हाथ तो जोड़ो कैमरा की तरफ। आहा, क्या गजब लग। अच्छा जो बताओ बेटा, जो तुम्हें पाइप पे बैठने की सलाह किने दी थी राजा? बेचारे